क्या आपने कभी सोचा है कि बिना पानी के कनेक्शन के भी आपके एसी से रोज लीटरों पानी कहां से आता है? चलिए 3D एनिमेशन की मदद से इसे आसान भाषा में समझते हैं। जब हवा गर्म होती है तो वह फैलती है और अपने अंदर ज्यादा वाटर वेपर को पकड़कर रख सकती है, लेकिन जैसे ही हवा ठंडी होती है वह सिकुड़ने लगती है और अपने अंदर मौजूद वाटर वेपर को छोटी छोटी पानी की बूंदों में बदल देती है। इस प्रोसेस को कंडेंसेशन कहा जाता है। एसी के अंदर भी बिल्कुल यही होता है। कमरे की गर्म हवा एसी के अंदर मौजूद बेहद ठंडे इवापोरेटर कॉइल से टकराती है। जैसे ही हवा ठंडी होती है उसमें मौजूद वाटर वेपर पानी की बूंदों में बदलने लगता है और कॉइल की सतह पर जमा हो जाता है। धीरे धीरे ये बूंदें नीचे टपकती हैं और फिर एक पाइप के जरिए बाहर निकाल दी जाती हैं। यही वजह है कि एसी से लगातार पानी टपकता रहता है जबकि उसमें बाहर से पानी की कोई सप्लाई नहीं होती।